चलो बनाते हैं पिज्जा। पावर टूल्स के साथ। एकदम आराम से, ओके? ठीक है, यहाँ आने दो, उसे गिरा दो। अरे वाह, अरे वाह वाह। इसमें चीज डालो। पिज्जा पर पाइनएप्पल? सब्सक्राइब अगर आपको लगता है कि पिज्जा पर पाइनएप्पल बेकार है। वक्त है पिज्जा को कुक करने का। देखते हैं इसका टेस्ट कैसा है। इतना बुरा भी